हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। ये देखिए, एक विंडो एसी है। कस्टमर होशियार बना, खुद से सर्विस किया। अब सीढ़ी उतारते फिर रहे हैं। सर्विस किया, आवाज़ आने लगी। ये आवाज़ आ रही है, देखिएगा इसमें आवाज़ आ रही है कि नहीं। आवाज़ आ रही है। हमको फिर फ़ोन किया, हम गए, सर्विस चार्ज अलग लिया, मशीन उतारने के लिए बुलाए। हमने मशीन उतारा, ये मशीन उतार दिया नीचे। अब उसके बाद अब ये जाएगा कबाड़ में। ये पड़ी हुई मशीन अब जाएगा कबाड़ में। 500 रुपये के चक्कर में 5000 का नुकसान कर बैठे। ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें। थैंक यू।